हे यो गाइस, वेलकम बैक टू जुगाड़। तो आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ डिफरेंट सा बताने जा रहे हैं। हो सकता है ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो, तो देखते रहो और लेट्स गेट स्टार्टेड। तो आज की वीडियो का टॉपिक क्या है, मुझे मालूम है आप लोग को पता है, आप लोग बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट हो। ठीक, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मेमोरी कार्ड, टीएफ कार्ड, जो माइक्रो एसडी कार्ड होता है, उनको आप कैसे रिपेयर कर सकते हो। तो सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ही मैं बता दूं, अगर आप ये सोच के आए हो कि आपका डेटा इसका मिल जाएगा वापस, तो भाई छोड़ दो वीडियो को। क्या बोल दिया मैंने? भाई छोड़ना मत, देखना जरूर, व्यूज कमाइए। तो यार झूठ मैं नहीं बोलूंगा, बिल्कुल सच बात करूंगा, एकदम लोहा लाट बात करूंगा। डेटा आपको मेमोरी कार्ड का नहीं मिलेगा, कोई भी तरीके से नहीं मिल सकता अगर आपकी मेमोरी कार्ड करप्ट हो गई हो तो। दूसरी बात, अगर आपका मेमोरी कार्ड फिजिकली डैमेज है तो भी भूल जाओ कि आपका मेमोरी कार्ड सही भी होगा। जो मैं तरीका बताने जा रहा हूं, 3 तरीके हैं, इन 3 तरीकों से अगर सही हुआ तो होगा सही, वरना कुछ भी कर लो, नहीं सही होगा तो नहीं सही होगा। सच बात बता रहा हूं। ठीक, फिजिकली डैमेज नहीं होना चाहिए, मतलब फिजिकली मतलब टूटा वूटा नहीं होना चाहिए। अगर हल्का सा भी टूटा होगा, क्रैक होगा, ये बाल के तागे जैसा भी क्रैक होगा ना, तो भी नहीं रिपेयर होगा। तो भाई स्टार्ट करते हैं। प्रोसीजर नंबर 1। सबसे पहले प्रोसीजर क्या होता है मेमोरी कार्ड को, इस वीडियो में जनरली मैं बातचीत ज्यादा करूंगा। ठीक, जुगाड़ कुछ नहीं है, जुगाड़ ही जुगाड़ है मतलब है। तो प्रोसीजर 1 स्टार्ट करते हैं। ये जो गोल्डन नॉब्स होते हैं, मैं आपको क्लोजर में एक बार दिखा देता हूं। ये जो आप गोल्डन क्या कहते हैं, नॉब्स आप देख सकते हो, नॉब्स बोलो, टर्मिनल्स बोलो, जो चाहे वो बोलो। ये गोल्डन टर्मिनल अभी तो मेरे मेमोरी कार्ड का क्लीन है, ठीक, लेकिन जनरली होता क्या है, ये जो टर्मिनल्स होते हैं इनमें कार्बन जम जाता है। कार्बन इन द सेंस हम बोलेंगे, ये जो गोल्डन टर्मिनल्स होते हैं थोड़ा सा ब्लैक कलर का हो जाता है। तो उसके वजह से जो मेमोरी कार्ड का सॉकेट होता है और मेमोरी कार्ड के बीच में कांटेक्ट ढंग से नहीं बनता, इस वजह से जनरली मेमोरी कार्ड नहीं चलती है या वो इंडिकेट नहीं करेगी। ठीक, मैं जो यूज कर रहा हूं मेमोरी कार्ड, मैं ये नहीं कहूंगा मेरी मेमोरी कार्ड खराब है, मेरी मेमोरी कार्ड सही है, लेकिन एज एन एक्सपेरिमेंट मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि मुझे मालूम है, मैंने पहले टेस्ट किया भाई ये तरीका। ऐसा नहीं मैं आया हूं बस बोलना चालू कर दूं, वो नहीं, बकायदा टेस्टेड है भाई। ठीक, तो करने का तरीका क्या है, आप लोग सोचोगे इसको घिसना, तो भाई घिसने से जैसी इसको घिसोगे इसकी काम तमाम हो जाएगी, तो घिसने की गलती मत करना, इसको हमें साफ करना है। तो साफ करने के लिए मैं क्या करता हूं, मैं पर्सनली क्या करता हूं, मैं यूज करता हूं, कहां गया भैया, मैं पर्सनली यूज करता हूं इरेजर। ठीक, इसको इरेजर बोलो, रबड़ बोलो, और क्या बोलते हैं पता नहीं, और मुझे नहीं पता क्या बोलते हैं, जो भी बोलते हैं इसको। तो नॉर्मल कोई भी जनरल इरेजर लो, इसको बहुत सॉफ्टली, मतलब मजे से इसको, इसके जो गोल्डन पॉइंट्स है इसको घिसो। आपको बेतुक लग रहा होगा ये बात, लेकिन नहीं भाई, ये चीज काम करती है। अगर कार्बन जमे, आप मेमोरी कार्ड या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो कांटेक्ट में हो, मतलब एक दूसरे कंपोनेंट से, तो जनरली क्या करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल बैटरी हो गई, बैटरी पुरानी हो जाती है तो उसके टॉप में रस्ट लग जाता है, तो वो भी तो नहीं चलती ना। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, रेगमाल मतलब सैंड पेपर से उसको घिसते हैं सरफेस उसका, फिर लगा देते, चलने लगते। तो सेम का मेमोरी कार्ड के लिए अप्लाई होता है, बस इसको हम घिस नहीं सकते, इसको हमें साफ करना होता है बहुत जेंटली, क्योंकि घिसेंगे तो डैमेज हो जाएगा। तो उसके लिए हम रबड़ से इसको बहुत प्यार से इसको रफ करेंगे। मैं कर लेता हूं थोड़ा सा, मतलब बहुत प्यार से इसको रफ करेंगे और इसका जो टर्मिनल्स होंगे वो साफ हो जाएगा। फर्स्ट काम। सेकंड काम, प्रोसीजर नंबर 2 मैं बता दूं आपको क्या होता है। मेमोरी कार्ड क्या होता है, टाइम के साथ उनके अंदर के जो कंपोनेंट्स होते हैं ये भी प्योरली सिलिकॉन से बने होते हैं। जैसे जिस कंपोनेंट से हमारे ट्रांजिस्टर्स बने होते हैं, सेम से उसी उस टाइप के मटेरियल से बने होते हैं, तो वो अंदर ही अंदर थोड़ा सा उनमें इश्यू आ जाता है। तो उसके लिए मैंने क्या करता हूं, अगर टर्मिनल्स को थोड़ा सा गर्म कर दो तो वो थोड़ा नया जैसा होता है, क्योंकि उनके अंदर के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो थोड़े से एक्साइटेड हो जाते हैं। ये भी आपको बकवास लग रहा होगा, लेकिन भाई बात मानो मेरी, थोड़ा तो जुगाड़ मुझे आते ही आता है, मैं ज्यादा नहीं कहूंगा लेकिन हाँ जुगाड़ मुझे आता है। तो इसको अगर मेमोरी कार्ड को हम हीट करेंगे थोड़ा सा, तो इसके जो अंदर के मॉलिक्यूल्स होंगे वो एक्साइट होके, एक टाइप से आप सीधी भाषा अगर मैं बोलूं तो चार्ज टाइप के हो जाएंगे, तो उससे काम हो जाएगा। तो देखो, हीट करने का सबसे बेस्ट तरीका होता है हीट गन।
110% किसी के पास भी हीट गन नहीं होगा जो भी ये वीडियो देख रहा होगा, ठीक। इवन मेरे पास भी हीट गन नहीं है, तो उसका अल्टरनेटिव जुगाड़ मैं यूज करता हूं ये हेयर ड्रायर। तो मैं हेयर ड्रायर से इस मेमोरी कार्ड को तकरीबन 1 मिनट हाई हीट में थोड़ा सा डिस्टेंस रख के हीट करूंगा, है इस टाइप से हीट करेंगे और फिर मैं हीट करने के बाद आता हूं। तकरीबन 1 मिनट मैंने मेमोरी कार्ड को हीट कर लिया। प्रोसीजर नंबर 2 कंप्लीटेड। आप अपने मेमोरी कार्ड को लगा के देखो, अगर आपकी मेमोरी कार्ड चलती है तो वेल एंड गुड। देखो भाई, मैं जितना प्रोसीजर बता रहा हूं ये मान के चलो 30% टू 70% की रेशियो थी। 30% उम्मीद है आपकी मेमोरी कार्ड रिपेयर हो जाएगी, ठीक, 70% नहीं होगी। तो भाई सच बात बता रहा हूं, आप फेंकने के बजाय ये प्रोसीजर ट्राई कर सकते हो, ना से हाँ बेटर होता है ना। तो ये 2 प्रोसीजर के लिए। थर्ड प्रोसीजर है इसका, क्या कहते हैं, हार्डवेयर चीज। हम इस मेमोरी कार्ड को बहुत डीप फॉर्मेट करेंगे यूजिंग कमांड प्रॉम्प्ट क्या, सीएमडी कंप्यूटर की मदद से। तो सीधे पहुंचते कंप्यूटर में 3 2 1 बूम, तो हम आ गए अपने कंप्यूटर के पास। तो स्टार्ट करते हैं तीसरा वाला प्रोसीजर, जो जनरली मोस्ट प्रोबेबली हर केस में काम जरूर आएगा ये प्रोसीजर। तो ये प्रोसीजर यार कहीं पे भी संकट पड़े ना कि आपकी मेमोरी कार्ड फॉर्मेट नहीं हो रही, तो सेम छाप देना, बहुत आराम से एकदम लोहा लाट होगा। तो सबसे पहले यही कार्ड रीडर ले लिया हमने और उसको लगा लेते हैं। बहुत देरी नहीं करते, तुरंत स्टार्ट करते हैं। तो कंप्यूटर स्क्रीन में आ जाओ। कंप्यूटर स्क्रीन में आप देख सकते हो तुरंत फॉर्मेट का ये मांग लिया। तो यही होता है भाई। अब देखो मैं दिखा दूं प्रूफ के तहत कि भैया इसको हम राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाएंगे तो देखो 0 बाइट कुछ मतलब दिखाई नहीं रहा कि खाली है पूरी मेमोरी कार्ड का तई। तो इसको क्लोज कर देते हैं। तो प्रोसीजर स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कुछ कमांड लाइन्स मैं लिखूंगा, ठीक। तकरीबन 10 कमांड्स होंगे। स्पेलिंग मेरे तरह कद्दू है तो भाई लिख लो यहाँ पे ताकि गलत ना हो, क्योंकि कमांड लाइन गलत डालोगे तो काम नहीं होगा। तो सीधी बात, सर्च बार में जाओ आप, यहाँ पे भरो CMD, इसको राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर जरूर दबाना, इसी से काम चलेगा। तो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर हमने दबा दिया, यस दबाया, ये बॉक्स आपका खुल के आ गया। बॉक्स खुलने के बाद सबसे पहला कमांड हमें इसमें डालना होगा डिस्कपाल्ट, डिस्कपाल्ट, मतलब क्या बोलते हैं उसको, जो भी बोलते हैं, डिस्कपाल्ट, DISKPALT। डिस्कपाल्ट के बीच में स्पेस नहीं दबाना है और एंटर दबाना है, ऐसा आएगा। फिर सेकंड में आपको भरना है लिस्ट डिस्क, LIST स्पेस DISK, सेम टाइप से लिखना है, एंटर दबाना। अब देखो यहां से मेन मैटर आता है, हमारे पास 2 डिस्क खुल के आ गई है। यार डिक मैं क्यों बोल रहा हूं यार, समझ में नहीं आ रहा। हम अब डिस्क को हम क्या बोलेंगे जो भी छोड़ो, 2 डिस्क अब 2 डिस्क खुल के आ गई है हमारे पास, 2 डिस्क खुल के आ गई है। तो देखो छोड़ो, मजाक बहुत हो गया। तो नेक्स्ट प्रोसीजर में क्या करना है, अब देखो भाई, एक हमारी हार्ड ड्राइव हो गई 931 GB की और दूसरी हमारी है 954 MB की। तो ऑब्वियसली बात है भैया मेमोरी कार्ड नीचे वाली होगी, मतलब जो डिस्क 1 है हमारी वही होगी भैया, ऊपर वाली मत करना, पता चला वो फॉर्मेट कर दी ना तो नौटंकी हो जाएगी, रास्ता फैल जाएगा। तो नेक्स्ट कमांड हम लिखेंगे, उसमें हम लिखेंगे सेलेक्ट डिस्क 1, क्योंकि 1 नंबर के, तो SELECT स्पेस DISK स्पेस 1 और एंटर दबाएंगे। तो डिस्क 1 इज नॉट सेलेक्टेड, ठीक बात। अब हम इसमें कमांड डालेंगे हम फॉर्मेटिंग वाले, तो यहां से चालू हो जाओ भैया। सबसे पहले डालेंगे क्लीन, CLEAN, एंटर दबाया हमने। तो डिस्क क्लीन, अच्छा वापस इसमें देखो पॉपअप खुल के भी आ गया। अच्छा अब सेकंड हम पार्टीशन करेंगे, अभी क्लोज मत करना। तो हम क्या करेंगे, एक पार्टीशन क्रिएट करेंगे, क्योंकि भैया फॉर्मेट हो गया, उसका जो ओरिजिनल डेटा होता है मेमोरी कार्ड का वो हमने डिलीट कर दिया, अब उसको वापस लाएंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, उसमें करना होगा क्रिएट CREATE स्पेस CREATE, स्पेलिंग सही लिखा है, PARTITION स्पेस प्राइमरी PRIMARY। भाई स्पेलिंग सही रखना, क्योंकि स्पेलिंग गलत तो सब कुछ गलत। पार्टीशन सक्सेसफुली क्रिएटेड हो गया है। अब क्या करेंगे, पार्टीशन को हम सेलेक्ट करेंगे। तो उसके लिए हम टाइप करेंगे सेलेक्ट SELECT सेलेक्ट PARTITION पार्टीशन। कौन सी पार्टीशन हम सेलेक्ट करेंगे, अबे यार तुम लोग कितना हॉर्न बजाते हो यार, भगवान कसम से। हाँ, तो सेलेक्ट पार्टीशन 1 हम दबाएंगे, फिर करेंगे एंटर। अब हम इस पार्टीशन 1 जो सेलेक्ट हो गई, तो अब हम इस पार्टीशन को एक्टिव करेंगे। तो उसके लिए हम करेंगे एक्टिव ACTIVE
एंटर दबाएंगे तो पार्टीशन मार्क्ड एज तो एक्टिव भी हो गई हमारी। तो सेकंड करेंगे, अब हम इस डिस्क को वापस से एक बार और क्लीन फॉर्मेट करेंगे। तो फॉर्मेट टाइप होता है, तो इसके लिए हम लिखेंगे FORMAT फॉर्मेट स्पेस FS, फॉर्मेट का ये टाइप होता है FS जो होता है, फिर स्पेस इक्वल टू स्पेस फैट FAT32, ये मोड होता है जिस मोड से फॉर्मेट होता है। और जल्दी से ताकि फॉर्मेट हो जाए तो वो भी हम डाल देते हैं QUICK क्विक। तो एंटर, और ये क्या किया है, ये शायद मैंने गलत कुछ पक्का गलत डाल दिया इसलिए ये कमांड खुल आया ऐसा, वरना ऐसा नहीं खुल के आता। एक बार फिर से हम ये कमांड को डाल देते हैं, हो जाती है गलती, कोई दिक्कत नहीं। फॉर्मेट की स्पेलिंग FORMAT होता है, मैं ई गलत डाला था इस वजह से गड़बड़ हो गया। फिर FS स्पेस इक्वल टू स्पेस फिर हम डालेंगे फैट FAT32। फॉर्मेट होना स्टार्ट हो गया। मेन भाई पॉइंट यही होता है, कुछ आया, हाँ अभी मैं दिखा देता हूँ क्या आया। मेन पॉइंट ये होता है, जैसे मैंने पिछले कमांड में फॉर्मेट की स्पेलिंग गलत डाली थी, तो भाई स्पेलिंग मत गलत डालना क्योंकि कमांड गड़बड़ हो जाएगा। तो इसमें देखो अब आ गया 100% कंप्लीटेड, डिस्क फाइल सक्सेसफुली फॉर्मेटेड, बहुत बढ़िया। अब हम करेंगे इसको क्विट, मतलब प्रोसीजर को बंद करेंगे। तो उसके लिए हम करेंगे ASSIGN असाइन, और उसके लिए एंटर। फिर अच्छा हमारी डिस्क भी देखो आप खुल के आ गई, मतलब जो भी था हमारा खुल के आ गया। अब हम इसको कर देंगे एग्जिट, EXIT एग्जिट और एंटर, काम खत्म। इसको कर देंगे क्लोज, बस इतना ही था। अब मैं आपको चेक करा देता हूं कि भैया हमारा जो काम हुआ है सक्सेसफुली पूरा हुआ है कि नहीं हुआ है। तो खोल लेते हैं माई कंप्यूटर। वाह, तो ताज़ा हमारी जो मेमोरी कार्ड थी 1 GB वाली वो आ गई, एम्प्टी बिल्कुल दिखा रही है। तो इस टाइप से आप, बहुत ही सिंपल सा प्रोसीजर है, इस टाइप से हम अपना क्या कहते हैं मेमोरी कार्ड को रिपेयर कर सकते हैं। गारंटीड भाई नहीं है, लेकिन आप एक एफर्ट दिखा सकते हो। तो भाई पहली बात तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और अगर आपका इस वीडियो से काम हुआ ना, तो वापस से इस वीडियो को खोलना है और लाइक मारना और मुझे कमेंट करके बताना कि भाई काम किया कि नहीं किया, ठीक। और शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ अगर तुम्हारे फ्रेंड्स इस दुविधा में भी फंसे हुए, और अपने फ्रेंड्स के साथ बताओ कि भाई क्या होता है जुगाड़, उनको बताओ भैया क्या होता है जुगाड़। तो भाई यही होता है जुगाड़। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले संडे को। अच्छा इस वीडियो में मैं एक चीज भूल गया, तो भाई इस वीडियो का क्रेडिट मैं दूंगा आशीष को। आशीष भैया हमारे ने बताया कि भाई वीडियो मेमोरी कार्ड पे बनाओ, और एक और किसी यूजर ने कहा था, तो दोनों के कमेंट्स देखो ये आ रहे हैं। तो इन दोनों ने कहा था, तो मैंने कहा दो लोग बोले तो बनाना पड़ेगा, लग रहा है कुछ तो बात है, तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। होप सो आपको ये वीडियो पसंद आई हो, और नहीं भी आई है तो भी पसंद कर लो। चलो मिलते हैं अगले संडे को, लाते कुछ नया जुगाड़। तब तक ले बाय बाय टाटा।